हमर नौजवान सब 15 दिनसँ दिन राति एक कऽ कऽ जे ई पैक्स जे बंधक छलैया, ओहि बंधक 20 सालसँ जे बंधक छलैया, ओहिके लेल नौजवान चेहरा भास्कर जी के खड़ा कऽ कऽ हमसब आ भारी मतसँ हुनका एहि लेल पूरा पंचायतवासी के बहुत बहुत धन्यवाद। एहि पंचायत में राम राज के स्थापना। जय हो। एहिसँ पहिले अहाँके हम कहने छलहुँ हेँ जे वार्ड मेंबर से लऽ कऽ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के एग्जिट पोल हम आइ तक केलहुँ हेँ, हमर एग्जिट पोल फेल नहि भेलै। सबसँ पहिल मीडिया कर्मी के जे छै से बहुत बहुत धन्यवाद। जीत हमर नहि, ई पूरा करमौली पंचायत के जनता के जीत है। कहब चाहबनि जे जाहि तरह से हमरा पर विश्वास केलथि है जनता, हम उम्मीद रखैत हमरा से हम निश्चित खरा उतरबनि हुनका। मीडिया कर्मी के धन्यवाद करै छियनि। जे चीज भास्कर जी आइ नौजवान आइ जितलथि है, करमौली पंचायत के लोक हिनका आशीर्वाद देलखिन है। जेना मायूस रहै छला हमर किसान, ओहि किसान मायूस नहीं रहता। जीत नहीं है, ई करमौली युवा के जीत है। पैक्स अध्यक्ष जे नहीं रहल छथि है, पूरा पंचायत देखलक है पैक्स अध्यक्ष में की पावर छै। समाज सेवा से गुजरल छी जे समाज हमर जे छथि से रक्षा करे, हुनके सबके प्रति से ई भावना जनता के से हम सेवा में लागल रही। से हमर से जनता के जीत तो हमरो जीत। 20 वर्षों के बाद करमौली पंचायत पैक्स में दिखा बदलाव। विभा झा के समर्थकों में खुशी की लहर, रंग गुलाल एवं आतिशबाजी से गूंजा क्षेत्र। शांतिपूर्ण माहौल में पैक्स चुनाव हुआ संपन्न, रात में ही आया परिणाम। 1554 नहीं 731 वोटरों ने किया फैसला। विभा झा बने नए पैक्स अध्यक्ष, अब किसानों से किए वादा करेंगे पूरा। करमौली पंचायत भी बनेगा आदर्श पैक्स। विभा झा के सुपुत्र भास्कर झा ने भरी हुंकार, ग्रामीणों में जगी उम्मीद की किरण। कलवाही बीडीओ सह निर्वाची पदाधिकारी अपूर्वा रानी ने जीते हुए प्रत्याशी विभा झा को दिया प्रमाण पत्र। नवनिर्वाचित पैक्स अध्यक्ष विभा झा ने कहा, यह जीत जनता की जीत है, उनसे किए वादा करेंगे पूरा। अभी पैक्स चुनाव संपन्न हो चुका है। अभ्यर्थी जो अध्यक्ष पद के लिए नामित थे राम कुमार चौधरी और विभा झा, सौभाग्यवश विभा झा विजयी रही हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी प्रखंडवासियों का कि शांतिपूर्ण तरीके से पैक्स चुनाव जो है संपन्न हुआ करमौली में और हरिपुर दक्षिण में। अब तक सदस्य पद की बात रही है, अति पिछड़ा वर्ग से 3 अभ्यर्थी रहे हैं हमारे यहाँ, अजय कुमार भंडारी, अब्दुल्ला और मोहम्मद अली जान, जिसमें अब्दुल्ला विजयी रहे हैं। दूसरे सदस्य पद के लिए अनुसूचित जाति से चंद्रकला देवी और मंजू देवी खड़ी हुई और भाग्यवश मंजू देवी विजयी रही। सभी प्रखंडवासियों को बहुत बहुत शुक्रिया। इतने देर तक बहुत ही सौहार्दपूर्ण तरीके से आप लोग यहाँ रहे और शांतिपूर्ण तरीके से हमारा पैक्स इलेक्शन संपन्न हुआ। धन्यवाद।